ओम साई राम। क्या आपके पार्टनर को स्नोरिंग की प्रॉब्लम है और अब रात में जब बाजू में सोते हो तो आपकी नींद डिस्टर्ब हो रही है? प्लीज डू नॉट टेक इजी। आपके पार्टनर को लंग्स में कोई ना कोई प्रॉब्लम जरूर हो सकती है। बहुत सिंपल, पहले तो हमको स्नोरिंग को क्लियर करना है। कैसे करना है? जस्ट आपके पार्टनर का जो रिस्ट है उसको नोज के एज के नीचे रख के सेंटर फिंगर, जहाँ पे सेंटर फिंगर जा रही है, टच हो रही है सर पे, उस पे हमको जोर से प्रेशर देना है, डीप प्रेशर फॉर 30 सेकेंड्स। आई जस्ट शो यू हाउ टू गो विद 30 सेकेंड्स। नोज के एज के नीचे रिस्ट रखना है, जहाँ आपका जहाँ पेशेंट का फिंगर जा रहा है, थर्ड सेंटर फिंगर, वहां पे जोर से 30 सेकेंड्स। रात को सोने से पहले 30 सेकेंड्स डीप प्रेशर देके फिर सोना है। ना आपके पार्टनर को स्नोरिंग होगी, ना आपको डिस्टर्बेंस होगी। सही।